स्टूडेंट, माई सेल्फ प्रियंका वर्मा। वेलकम टू किड्स क्लब डिजिटल क्लास। आज हम क्लास KG2 सब्जेक्ट इंग्लिश देखेंगे। ठीक है, हम पेज नंबर 26 ओपन करेंगे। ठीक है, 26 में क्या है? साउंड ऑफ यू। ठीक है, साउंड ऑफ यू जिसका मीनिंग मतलब जिसको हम पढ़ते हैं अ। देखिए यू है लेकिन हम इसको क्या पढ़ते हैं? अ पढ़ते हैं। जैसे यू फॉर क्या होता है? अम्ब्रेला, है ना। तो अम्ब्रेला का फर्स्ट लेटर क्या होता है? यू। जैसे देखिए मैंने यहाँ लिखा अम्ब्रेला, तो यू फॉर अम्ब्रेला होता है ना। ये यू से बना है, यू फॉर अम्ब्रेला। लेकिन हम इसको क्या बोल रहे हैं? ठीक है, इसकी स्पेलिंग UMBRELL ए। ये क्या हो गया? अम्ब्रेला। हम इसको हिंदी में कैसे लिखते हैं? ये देखिए, यू से मैंने क्या बनाया? अ, तो अम्ब्रेला। देखिए यू से क्या बना? आप यहाँ कुछ मत देखो, सिर्फ यू देखिए। यू से क्या बना है? अ बना है। ठीक है, तो यू को हम क्या पढ़ते हैं? अ पढ़ते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें आएंगे आपके पास ऐसे एग्जाम्पल। ठीक है, चलिए रीड दीज वर्ड साउंड विद BCDFGHMNPRST। ओके, जैसे देखिए मैंने इसका फर्स्ट साउंड ऑफ ए था जो वीडियो सेंड किया था, उसमें मैंने आपको पूरा ए से जेड लिखवाया था कि इसको क्या बोलते हैं, ए से क्या बनता है, बी से क्या बनता है ना। तो बी से बनता है ब, और यू को क्या पढ़ते हैं? अ, और एन को न। तो ये क्या हो जाएगा? BUN, मतलब ब अ न, बन। ठीक है, BUG लिखा है तो ब अ ग, बग। CUP तो क अ प, कप। CUP कप। DUCK। ठीक है, तो ड अ, यू को क्या पढ़ना है? हमें अ पढ़ना है, तो ड अ क, डक। GUN तो ग अ न, गन। MUG म अ ग, मग। RUG तो र अ ग, रग। RUG रग। ठीक है, ऐसे देखिए यहाँ लिसन टू द यू साउंड, व्हाट डज इट से। ठीक है, चलिए इसकी हम प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ दिए हैं उन्हें, देखिए यू से बने वर्ड। ठीक है, जैसे HUB तो ह अ ब, हब। HUB हब। RUB र अ ब, रब। RUB रब। CUB तो क अ ब, कब। DUB ड अ ब, डब। HUG ह अ ग, हग। MUG म अ ग, मग। TUG ट अ ग, टग। RUG र अ ग, रग। JUG ज अ ग, जग। BUT ब अ ट, बट। NUT न अ ट, नट। PUT, अब देखिए इसको हम यूं ही पढ़ेंगे। PUT क्या होता है? पुट होता है, ना कि पट पढ़ेंगे इसको। ठीक है, कुछ वर्ड आपके ऐसे आएंगे जिसे हम यू को यू ही पढ़ेंगे, जैसे PUT पुट। NUT तो न अ ट, नट। CUT क अ ट, कट। BUN ब अ न, बन। GUN ग अ न, गन। SUN स अ न, सन। RUN र अ न, रन। FUN फ अ न, फन। HUP ह अ प, हप। CUP क अ प, कप। DUP
ड अ प डब, पी यू पी प अ प पप, एस यू पी स अ प सप। ठीक है। एच यू बी हब, आर यू बी रब, सी यू बी कप, डी यू बी डब, टी यू बी टब, एच यू जी हब, एम यू जी मग, टी यू जी टब, आर यू जी रब, जे यू जी जग, बी यू टी बट, एन यू टी नट, पी यू टी पोट, एन यू टी नट, सी यू टी कट, B U N burn, G U N gun, S U N sun, R U N run, F U N fun, H U P hub, C U P cup, D U P dub, P U P pop, S U P sup। ठीक है। जैसे B U S बस, बस, B U S बस। तो बेबी इन T U B tub, baby in tub। Anju runs, RUNS runs after her, PUP pup, or DUCK duck। जैसे लेट्स रीड सिंपल साउंड सेंटेंस। जैसे अ hut, HUT hut and a cup, a hut and a cup, a CUB cub in a TUB tub tub, तो a cup in a tub, a JUG jug on a RUG rug, तो a jug on a rug, a BUG bug on a MUG mug, तो a bug on a mug, PUP pup in MUD mud, तो pup in mud, a PUP pup in a TUB tub, तो a pup in a tub, a BUN burn and a GUN gun gun, तो a bun and a gun, CUT cut, a RUG rug, तो cut a rug, CUP cup and NUT nut, तो cup and nut। अब यहाँ देखेंगे, देखिए इसमें करना है हमें राइट टू राइमिंग वर्ड्स इन ईच पिक्चर। पिक्चर को देखकर हमें इसमें राइमिंग वर्ड्स, है ना, राइमिंग वर्ड्स लिखने। जैसे व्हाट इज दिस, बन, तो बन की स्पेलिंग क्या है, हमने साउंड ऑफ यू पढ़ा है, तो ब मतलब बी, अ मतलब यू, न मतलब एन, BUN बन। जैसे ये क्या है, हट, तो ह मतलब H U, हट, ट मतलब T, तो HUT हट। ये व्हाट इज दिस, जग, तो ज मतलब जे, ज अ आ रहा है, तो यू ग जी, JUG जग। चलिए अब मैच द पिक्चर विथ करेक्ट वर्ड्स। ठीक है, यहाँ पिक्चर देखकर हमें उनके करेक्ट वर्ड से उसे मैच करना है। जैसे फर्स्ट पिक्चर आपको काय की दिख रही है, क्या है वो, कप, तो हमें यहाँ कप का मतलब CUP कप सर्च करना है। JUG जग नो, BUN बन होता है, ये भी नहीं, CUP कप होता है। ओके, ये कप की पिक्चर से हमने उसके करेक्ट वर्ड से मैच कर दिया। उसके नीचे है बन, तो बन मतलब BUN बन, JUG नो, BUN बन, गुड। सन, सन की स्पेलिंग क्या होगी, स मतलब S, यू साउंड पढ़ा है तो यू, न मतलब एन, SUN सन, JUG जग होता है, BUN बन, CUP कप, RUG रग, SUN सन। यस, ये हमने सन से उसके वर्ड से मैच कर दिया। ओके, अब पिक्चर काय की दिख रही है आपको, जग, जग मतलब
JUG, वो यहाँ लिखा है। ठीक है, ये हो गया जग। अब देखिए, व्हाट इज दिस? रग। रग मतलब RUG, रग। JUG तो जग। BUN बर्न, CUP कप, RUG रग। ओके, ये हो गया मैच। ओके, थैंक यू।